हाय 1970 में बनाई गई फिल्म धरती का ये गाना सुनिए, जो रफ़ी साहब ने एक रोमांटिक मूड में गाया है। बहुत ही खूबसूरत, तारीफ करता हुआ सुनिए। खुदा भी आसमां से जब ज़मीं पर देखता होगा, खुदा भी आसमां से जब ज़मीं पर देखता होगा, मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा। खुदा भी आसमां से जब ज़मीं पर देखता होगा, मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा। खुदा भी आसमां से। बहुत ही खूबसूरत अल्फाज लिखे हैं राजेंद्र कृष्ण ने, और रफ़ी साहब ने इतने ही रोमांटिक मूड में ये गाना गाया है। मुसव्विर खुद परेशान है कि ये तस्वीर किसकी है, बनोगी जिसकी तुम ऐसी हंसी तकदीर किसकी है। कभी वो जल रहा होगा, कभी खुश हो रहा होगा। खुदा भी आसमां से जब ज़मीं पर देखता होगा, मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा। खुदा भी आसमां से। इतना खूबसूरत म्यूजिक दिया है शंकर जयकिशन ने, और राजेंद्र कुमार ने इस फिल्म में मुख्य अभिनय दिया है, साथ में वहीदा रहमान जी है। ज़माने भर की मस्ती को निगाहों में समेटा है, कली से जिस्म को कितनी बहारों में लपेटा है। हुआ तुमसा कोई पहले, दूसरा होगा। खुदा भी आसमां से जब ज़मीं पर देखता होगा, मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा। खुदा भी आसमां से। ये तारीफ करता हुआ गाना रफ़ी साहब ने एक अलग अंदाज से गाया है, ये सुनिए। फरिश्ते भी यहाँ रातों को आकर घूमते होंगे, जहाँ रखती हो तुम पाँव जगह वो ढूंढते होंगे। किसी के दिल पे क्या गुजरी ये वो ही जानता होगा। खुदा भी आसमां से जब ज़मीं पर देखता होगा, मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा। खुदा भी आसमां से। मनीष का नमस्कार।